₹50 के केमिकल से आप अपनी बाइक के रस्ट को रिमूव कर सकते हैं। डेमो के लिए मैं ये टेप लगाकर आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा रस्टी ये मडगार्ड है, आपको साफ़ करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों ये मिलेगी कहाँ से ये भी आपको बताऊंगा। वीडियो को काइंडली लाइक ज़रूर कर दें और वीडियो को शेयर भी कर दें। इस महंगाई के दौर में अगर आप चाहते हैं कि आप इस तरह की वीडियो दोबारा देखते रहें फ्री वाली यानी कि थोड़े एक्सपेंस वाली, तो आईडी को ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। तो दोस्तों ये देख सकते हैं साथ साथ वीडियो भी बनती जा रही। दोस्तों आपका टाइम बहुत ज़्यादा कीमती टाइम भी ज़ाया मैं नहीं करूँगा, साथ साथ तरीका भी आपको बताऊँगा। ये अच्छी तरह साफ़ करने के बाद हमने काटन का कपड़ा लेना, उससे इसको अच्छी तरह साफ़ करना और फाइनल आपने रिज़ल्ट देख लेना। इंशाल्लाह ये ₹50 अगर आप ख़र्चा करेंगे तो आपको इंशाल्लाह 110% रिज़ल्ट मिलेगा। बाकी आप वीडियो में देख सकते हैं। ये है दोस्तों कंपाउंड पॉलिश, ये आपको वहाँ से अवेल होगी जहाँ पर गाड़ियों का कलर मिलता है। आप उसको बोलें कि ₹50 की कंपाउंड दे और इंशाल्लाह आपका बहुत ज़्यादा टाइम चलेगा। वीडियो देखने का शुक्रिया। वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।